गुड मॉर्निंग बच्चों। गुड मॉर्निंग मैम। आज हम पढ़ेंगे चिड़ियाघर के बारे में गतिविधि। क्या पढ़ेंगे? गतिविधि। ठीक है। चिड़ियाघर में कौन कौन जाते हैं? सभी जाते हैं ना। चिड़ियाघर में तरह तरह के पशु पक्षी देखते हैं। ठीक है। तो मैं आपको पहले पशुओं के नाम बताऊंगी। चित्र। ठीक है। ये कौन सा है? शेर। और ये कौन सा है? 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 और ये कौन सा है? ठीक है। तो अब मैं आपको पक्षी दिखाती हूँ। ये कौन सा पक्षी है? तोता। ये कौन सा है? मोर। ये कौन सा है? कबूतर। और ये कौन सा है? चिड़िया। चिड़िया। ठीक है। हमने आज तरह तरह के पशु पक्षियों को देखा। ठीक है।